शिवरात्रि के दिन बंदर पानी की तलाश करते हैं, लेकिन पानी नहीं मिलता। तभी उनके सामने एक विशाल दानव आ जाता है, जिसको देख सभी बंदर डर जाते हैं। दानव बंदरों को पकड़कर खाने लगता है। बंदर जान बचाकर भागने लगते हैं। भागते हुए बंदर एक प्राचीन पत्थर के पास पहुंचते हैं। फिर कुछ बंदर उस प्राचीन पत्थर को हथौड़े से तोड़ने लगते हैं, जिसमें से एक अद्भुत शिवलिंग निकलता है। बंदर जल्दी से सूखे नारियल लाते हैं और शिवलिंग पर चढ़ाकर पूजा करने लगते हैं। तभी शिवजी प्रसन्न होकर प्रकट होते हैं। शिवजी दानव से युद्ध करने लगते हैं और दानव को मार देते हैं और सभी बंदर शिवजी की भक्ति करने लगते हैं। फिर